बसमिल वीवर्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से बेनज़ी इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जॉब के लिए घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं ये पूरे पाकिस्तान लेवल की जॉब्स हैं इसमें पूरे पाकिस्तान से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं इसमें अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल लैपटॉप या कंप्यूटर में गूगल क्रोम कोपन करें गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आपने यहाँ पर सर्च करना है पी या बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और इस पर यहाँ पर इस पर क्लिक करने पर आपके सामने ये कहता है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आप इस पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने पर आपके सामने ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होती है यहाँ पर आपने थ्री लाइंस पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट है जॉब आप जॉब पर क्लिक करें या जॉब पर क्लिक करने के बजाय आप ये एरो के बटन पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने पर सबसे पहले ये कहता है कंट्रैक्ट बेस आप यहाँ पर क्लिक कर दें इस पर क्लिक करने पर यहाँ पर ये कहता है कैरियर अपॉर्चुनिटीज ऑन कंट्रैक्ट बेसिस ये कहता है सबसे पहले ये जॉब है डाटा एंट्री एग्जीक्यूटिव है इसकी जो जॉब्स हैं पंद्रह सौ अट्ठाईस जॉब्स हैं और इसके बाद है सिक्योरिटी गार्ड की जॉब है ये हैं छः सौ पचपन जॉब्स इसके एडवर्टाइजमेंट आप चेक कर सकते हैं एडवर्टाइज़मेंट चेक करने के लिए डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके आप इसकी ऐड को चेक करें और इसके टर्म्स एंड कंडीशन को भी आप चेक कर सकते हैं इसके बाद है आपने अप्लाई किस तरह से करना है अप्लाई करने के लिए ऑप्शन शोर है यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन तो अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करें अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करने पर यहाँ पर यह कहता है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सेलिब्रेटिंग वुमेन एम्पावरमेंट बी आई आई एस पी जॉब एप्लीकेशन फॉर्म फॉर डी ई एंड एस जी रिक्रूटमेंट कंट्रैक्ट बेसिस तो आप यहां पर यह कहता है सबसे पहले आपने अपनी एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने के लिए पर्सनल इंफॉर्मेशन में पहले ये कहता है अप्लाइड फॉर पोस्ट आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं जिस पोस्ट के लिए भी आप अप्लाई करना चाह रहे हैं वो यहाँ पर आपने पोस्ट को सिलेक्ट करना है अगर आप डाटा एंट्री एग्जीक्यूटिव के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो फिर डी ई पर क्लिक करें और इसके बाद अगर आप सिक्योरिटी गार्ड के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो फिर आप एस जी पर क्लिक कर दें इसके बाद कहता है डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आपने अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं वो यहाँ पर आपने सेलेक्ट करना है ये सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट कहता है नेम ऑफ कैंडिडेट यहाँ पर आपने अपने अपना नाम लिखना है अपना नाम की स्पेलिंग भी आपने वही लिखनी है जो आपके शनाख्ती कार्ड पर लिखी गई है अगर आपका उर्दू का शनाख्ती कार्ड बना हुआ है आपके नाम आपके जो शनाख्ती कॉड है उर्दू में बना हुआ है तो फिर आप अपने जो नाम की स्पेलिंग है वही लिखनी है जो आपके मैट्रिक के रिजल्ट कार्ड पर लिखी गई है इसके बाद कहता है फादर ने यहाँ पर आपने अपने वालद का नाम लिखे हैं वालद का नाम अगर आप फीमेल है और शादीशुदा है तो फिर आप अपने हस्बैंड का नाम यहाँ पर लिख सकती हैं ये लिखने के बाद नेक्स्ट कहते हैं डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ़ बर्थ को सिलेक्ट करें जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है सबसे पहले आपने एयर सिलेक्ट करना है एयर सिलेक्ट करने के बाद फिर आपने यहाँ पर अपना मंथ सिलेक्ट करना है कि किस मंथ में आप पैदा हुए हैं ये सिलेक्ट करने के बाद फिर आपने ये मंथ सिलेक्ट करना है मंथ सिलेक्ट करने के बाद फिर आप यहाँ पर इस तरह से डेट को सिलेक्ट कर दें डेट को सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट करता है जेंडर यहाँ पर आपने जेंडर सेलेक्ट करनी है मेल है फीमेल है या ट्रांसजेंडर है जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर आपने सेलेक्ट करनी है ये सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट करता है सी एन एस सी यहाँ पर आपने अपने शनाख्त का नंबर लिखना है ये बगैर डैशे के अपने शनाख्त का नंबर लिखना है ये लिखने के बाद नेक्स्ट है डोमिसल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आपने अपने डोमिसल का डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है ये सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट है कंटेक्ट नंबर यहाँ पर आपने अपना मोबाइल नंबर लिखना है ये लिखने के बाद नेक्स्ट कहता है ई मेल ई मेल वाले खाने में अपनी जी मेल लिखे नेक्स्ट है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपने अपनी क्वालिफिकेशन को एंटर करना है क्वालिफिकेशन एंटर करने के लिए सबसे पहले ये कहता है एग्जामिनेशन सबसे पहले यहाँ पर आपने एस एस सी एस एस सी का मतलब है सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट यहाँ पर आपने मैट्रिक की रिजल्ट कार्ड की अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है यहाँ पर सबसे पहले आपने ईयर ऑफ पासिंग में आपने जिस साल में आपने पास किए वो साल यहाँ पर लिखना है इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिखें इसके बाद क्लास या डिवीजन यहाँ पर लिखें इसके बाद स्पेशलाइजेशन स्पेशलाइजेशन में क्योंकि मैट्रिक में यहाँ पर आप साइंस ग्रुप लिखते हैं इसके बाद कहते हैं इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट में यहाँ पर आपने ईयर ऑफ पासिंग लिखें किस साल में आपने पास किए इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी में बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिखें हैं ये लिखने के बाद क्लास या डिवीज़न जहाँ कि, किस डिवीजन में आपने पास किए फर्स्ट में किए सेकंड में किए या थर्ड डिवीजन के साथ पास किए जिस डिवीजन के साथ भी आपने पास किए वो यहाँ पर लिखें इसके बाद स्पेशलाइजेशन में यहाँ पर आपने लिखना है आपने अगर प्री मेडिकल के साथ की तो प्री मेडिकल लिख दें अगर प्री इंजीनियरिंग के साथ किए तो प्री इंजीनियरिंग लिख दें अगर आपने आई किया तो आई सी एस लिख दें ये आप इस तरह की इसके बाद कहता है बैचलर यहाँ पर आपने फोटी ईयर ऑफ़ एजुकेशन यहाँ पर आपने इंटर करनी है इंटर करने के बाद के लिए यहाँ पर एजुकेशन में आप फ़ोटीन ईयर के बजाय अगर आपका बी का प्रोग्राम है फिर आपने सिक्सटी ईयर क्वालिफिकेशन को इंटर करना है इसके बाद के लिए यहाँ पर यह कहता है ईयर ऑफ पासिंग में यहाँ पर आप जिसने साल में आपने पास किए वो यहाँ पर लिखें इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी यहाँ पर बोर्ड या यूनिवर्सिटी का यहाँ पर नाम लिखें इसके बाद डिवीज़न यहाँ पर लिखनी है और इसके बाद स्पेशलाइजेशन में यहाँ पर आपने अगर सिंपल आपने बीए ए बी ए तो फिर यहाँ पर आपने आर्ट्स लिख दें अगर आपने बीएससी की हुई है तो बीएससी जिसमें जिस, जिस जो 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 सब्जेक्ट्स आपने किए हैं जिस तरह से डबल मैथ फिज़िक्स है तो डबल मैथ फिज़िक्स लिखते हैं मैथ ए मैथ बी लिखते हैं आपने डबल मैथ डबल कंप्यूटर फिज़िक्स की हुई है तो फिर डबल कंप्यूटर फिजिक्स लिखते हैं इसी तरह से जो भी आपने कंबिनीशन थी वो यहाँ पर आपने लिख देने हैं ये लिखने के बाद अगर आपने बी किया हुआ 16 है सिक्सटीन ईयर तो फिर यहाँ पर आपने बी एस जिस सब्जेक्ट में किए उसका नाम यहाँ पर लिखना है इसके बाद अगर आपने एम एम एस सी बी ए बी एस सी के बाद एम एम एस सी भी की हुई है उसकी डिटेल भी यहाँ पर इंटर करें डिटेल इंटर करने सबसे पहले कहते है एयर पासिंग में अपने साल लिखें जिस साल में आपने पास किए इसके बाद कहते हैं बोर्ड या यूनिवर्सिटी यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम लिखें इसके बाद कहता है क्लास या डिवीजन यहाँ पर आपने क्लास या डिवीजन का नाम लिखें क्लास या डिवीजन लिखें किस क्लास में या किस डिवीजन में क्योंकि यहाँ पर मोस्टली जो हमारे पास चलती है वो डिवीज़न ही चलती है तो आप डिवीजन यहाँ पर लिखें इसके बाद कहता है स्पेशलाइजेशन यहाँ पर आपने स्पेशलाइजेशन लिखे कि आपने किस सब्जेक्ट में एमएससी की या मास्टर प्रोग्राम किया है इन्हें के बाद नेक्स्ट ये कहता है रिलेटेड एक्सपीरियंस यहाँ पर आपने अपना एक्सपीरियंस लिखना है एक्सपीरियंस लिखने के लिए आप ये पाँच से पाँच एक्सपीरियंस यहाँ पर लिख सकते हैं सबसे पहले कहते हैं नेम ऑफ इंस्टीट्यूट जिस जिस इदारे में आपने एक्सपीरियंस किया है उसका नाम यहाँ पर लिखें इसके बाद डेजनेशन जो आपका अहदा था वो यहाँ पर लिखें इसके बाद कहता है फ्राम फ्रॉम वाले खान में आपने वो डेट लिखनी है जिस डेट को आपने वो जॉब स्टार्ट की है या आपने वो जो सर्वे स्टार्ट किया जो एक्सपीरियंस आपका स्टार्ट हो रहा है वो उसकी डेट यहाँ पर लिखनी है इसके बाद कहते हैं टू टू वाले खाने में आपने वो डेट लिखनी है जिस डेट को तक आपने वो सर्वे एक्सपीरियंस आपका हासिल किया है वो यहाँ पर लिखे हैं इसके बाद कहते हैं रेगुलर टेम्प्रेरी यहाँ पर आपने सेलेक्ट करना है कि आपने जो जो एक्सपीरियंस इंटर कर रहे हैं जिस इदारे में आपने काम किए वो आप रेगुलर काम कर रहे थे या आपने कंट्रैक्ट बेस पर वर्क किया अगर आपने कंट्रैक्ट बेस पर उस इधारे में काम किए तो टेम्प्रेरी लिखते हैं अगर रेगुलर थे आप तो फिर यहाँ पर आपने रेगुलर सेलेक्ट कर दें इसी तरह से आप पाँच तक एक्सपीरियंस ये दे सकते हैं इसके बाद ये कहता हैं एन एस ई आर एक्सपीरियंस सबसे पहले यहाँ पर ये यह कहता है ऑलरेडी सर्विंग एन एस ई आर एज डी ई आर एस जी अगर आप ऑलरेडी आपने एन एस ई आर का आपके पास सर्वे का एक्सपीरियंस है तो फिर यहाँ पर आपने यस yes पर क्लिक कर दें अगर यस yes, yes पर क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ से आपको पूछते हैं एम्प्लॉय ने यहाँ पर आपने एम्प्लॉयर का नाम लिखना है इसके बाद जॉब टाइटल जो भी आपकी जॉब की टाइटल था वो यहाँ पर लिखें इसके बाद ड्यूरेशन जितने ड्यूरेशन के लिए वो आपने सर्वे किए उसकी डिटेल यहाँ पर इंटर करनी है इसके बाद अगर आप आपके पास को, कोई काम नहीं किया तो फिर यहाँ पर आप नो पर क्लिक कर दें इसके बाद यहाँ पर आपने जब अगर आप जैस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपको रिस्पांसिबिलिटीज भी लिखनी पड़ती हैं इसके बाद कहते हैं एड्रेस एड्रेस वाला खाना में आपने मुकम्मल एड्रेस लिखना है जो आपके शनाख्ती कार्ड पर लिखा गया है पोस्टल एड्रेस इसके बाद परमानेंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस भी, भी आपने अपना एड्रेस लिखना है पोस्टल एड्रेस में आप अपना करंट एड्रेस लिख सकते हैं अगर आपने करंट एड्रेस आपके जो शनाख्ती कार्ड से मैच नहीं है तो फिर आप अपने पोस्ट एड्रेस वाले खाने में करंट एड्रेस लिख दें परमानेंट एड्रेस वाले खाने में अपनी शिनाख्ती कार्ड वाला एड्रेस लिख दें इसके बाद कहते हैं अटैचमेंट यहाँ पर आपने अपना सी को अटैच करनी है सी आपने अपलोड करनी है सी आप पिक्चर के फॉर्म में भी अपलोड कर सकते हैं आप पी के फॉर्म में भी अपलोड कर सकते हैं अपलोड करने के बाद नेक्स्ट ये कहता है अंडरटेकिंग यहाँ पर आपने ये आपके सामने बॉक्स रहे हैं इस पर क्लिक करें इसके बाद ये आपके सामने टर्म्स एंड कल लिखी गई हैं इनको आप रीड आउट करें रीड आउट करने के बाद सबमिट फॉर्म पर क्लिक कर दें सबमिट फॉर्म पर क्लिक करने पर आपका बेनज़ीन इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए कि जॉब के लिए अप्लाई हो जाता है ये था सारा प्रोसेस कि आपने किस तरह से बेनज़ीन इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में डाटा इंट्री एग्जीक्यूटिव और सिक्योरिटी गार्ड की जॉब के लिए घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं फिर भी कहीं पर आपको किसी बात की समय नहीं आती आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वारी लिखें अपना क्वेश्चन लिखें आपको तसली बख जवाब दिया जाएगा थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर Черт